आज के समय में देखिए हर कोई व्यक्ति सफलता पाना चाहता है, हर कोई सफल होना चाहता है, पर क्या है कि हमारे अंदर एक बहुत बुरी मतलब आदत होती है। मोस्ट लोग इसलिए फेल नहीं होते कि उनके पास टैलेंट नहीं है, स्किल नहीं है, नॉलेज नहीं है। वे सबसे ज़्यादा इसलिए फेल होते हैं क्योंकि वो कभी लाइफ में स्टार्ट ही नहीं करते हैं। स्वामी विवेकानंद से लेकर स्टीव जॉब तक और राष्ट्रमणि से लेकर मेल रोबिन्स तक, इन सब बड़े थिंकर ने एक ही बात रिपीट की है कि लाइफ में जो मुश्किल काम है वो है स्टार्ट करना, मतलब फर्स्ट स्टेप। तो आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे और हम आज इसके सॉल्यूशन को भी समझेंगे। तो देखिए, स्टार्ट करना मुश्किल क्यों होता है? स्टार्ट करना मुश्किल इसलिए होता है कि हम किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा सोच लेते हैं, मतलब हम ओवर थिंकर बन जाते हैं कि कहीं मेरे साथ ऐसा ना हो जाए, तो मेरे साथ क्या होगा, मैं कहीं फेल ना हो जाऊँ। तो हम इन सब चीज़ों को सोच कर हम कभी स्टार्ट ही नहीं कर पाते हैं। मतलब हम बहुत ज़्यादा मतलब किसी चीज़ के बारे में मतलब सोच कर हमारे अंदर फियर मतलब हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि लोग सोचते हैं कि जब मेरे पास सही वक्त आएगा तो ही मैं स्टार्ट करूँगा। लोग सोचते हैं थोड़ा मैं काम से फ्री हो जाऊँ, मेरे पास सिचुएशन अभी है। सोचते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास अभी समस्याएं हैं, तो थोड़ा ठीक हो जाए फिर स्टार्ट करूँगा। देखिए, सही वक्त नहीं आपके पास आएगा कभी। मैं तैयार नहीं हूँ। कोई कभी नहीं होता। सही वक्त नहीं चुन सकते हम अपना। सही वक्त आपके पास आ ही नहीं सकता। तो देखिए, सही वक्त का वेट मत कीजिए, स्टार्ट कीजिए। अब जैसे एग्जाम्पल के लिए किसी को यूट्यूब स्टार्ट करना है, अरे हटाइए, मेरा एग्जाम्पल देख लीजिए मैं कैमरे से शूट कर रहा हूँ, मेरे पीछे एक बैकग्राउंड लगा है। तो देखिए, सही वक्त का वेट मत कीजिए, स्टार्ट कीजिए। क्योंकि क्या है कि बहुत से लोग सोचते हैं कि यार मतलब किसी को यूट्यूब स्टार्ट करना है तो सोचते हैं यार मेरे पास अभी मतलब कैमरा अच्छा नहीं है, मोबाइल का वीडियो साफ नहीं बनेगी, मेरे पास अभी मोबाइल का स्टैंड नहीं है, मेरे पास बैकग्राउंड नहीं है। मतलब ये सब चीज़ें सोच कर मतलब वो कभी स्टार्ट ही नहीं करते हैं। तो देखिए, ये सब चीज़ें मत सोचिए, सही वक्त नहीं आएगा आपके पास, स्टार्ट कीजिए। मेल रॉबिन्स का कहना है 5 सेकंड रूल के पर्सपेक्टिव से कि अगर लाइफ में कुछ भी डिसाइड करना है काम के बारे में, तो हमें 5 सेकंड के भीतर ही काम के बारे में डिसाइड करना है। क्योंकि क्या है कि हमारा माइंड कोई बहाना देकर या मुश्किल काम को समझकर हमें रोक देता है। इसलिए हमें डिसाइड करना है 5 सेकंड के भीतर कि हमें वो काम करना है कि नहीं करना है। क्योंकि क्या है कि हमारा मतलब ब्रेन मुश्किल कामों से हमें सुरक्षित रखता है, दूर रखता है। जब भी आप कुछ नया स्टार्ट करने जाते हैं, जिम या यूट्यूब या मतलब कोई मतलब बिजनेस, तो क्या है कि हमारा माइंड तुरंत डेंजर फील करके हमें रोक देता है, कहता है कि नहीं, ये सेफ नहीं है, ये मुश्किल काम है। इससे क्या है कि हम लाइफ में कभी स्टार्ट ही नहीं कर पाते। और वो साथ ही ये भी कहती है कि हमारा ब्रेन एक एंशियंट सर्वाइवल मशीन है। एंशियंट सर्वाइवल मशीन का मतलब ये होता है कि हमारा ब्रेन बहुत मतलब पुराना हो चुका है। क्योंकि क्या है कि हम जब भी क्योंकि क्या है कि पहले के समय में ना कोई यूट्यूब था, ना कोई स्किल्स था, ना कोई जॉब था। मतलब उस टाइम के लोग फ्री रहते थे, बस उनके माइंड बस एक ही चीज़ था, खुद को सर्वाइव करना, जीवित रखना। जिससे क्या है कि तब से लगा के अब तक हमारे माइंड में बैठ चुका है कि केवल हमें मतलब हमें केवल मुश्किल कामों से दूर रहना है, हमें खुद को सुरक्षित रखना है। एग्जाम्पल के लिए आप देखिए, आदिम मानव को ही ले लीजिए। क्योंकि क्या है कि आदिम मानव के पास पहले कोई काम नहीं था, वो केवल फ्री थे, उनके पास केवल एक ही काम था, खुद को सर्वाइव करना, जीवित करना। जिससे क्या है कि तब से लगा के अब तक हमारे माइंड में बैठ चुका है कि हमें मुश्किल कामों से दूर रहना है और हमें खुद को सुरक्षित रखना है। कि जिससे क्या है कि हम जब भी कोई मुश्किल काम करने के बारे में सोचते हैं, तो हमारा माइंड मतलब डेंजर फील करके हमें रोक देता है, कहते हैं नहीं, ये नहीं करना है, सेफ नहीं है। देखिए, सॉल्यूशन के बारे में हम देखिए समझ रहे हैं। देखिए, सही वक्त का वेट मत कीजिए, स्टार्ट कीजिए। मतलब ये मत सोचिए कि मैं 100% जब रेडी हो जाऊंगा तो ही स्टार्ट करूंगा। मतलब आप 60 या 70% भी रेडी हैं तो स्टार्ट कीजिए। फिर क्या है कि धीरे धीरे काम करते करते फिर आपके अंदर कॉन्फिडेंस और नॉलेज आ जाएगा। और दूसरी बात यह है कि देखिए, समय को देखकर काम मत कीजिए। ये मत सोचिए कि मैं कल से करूँगा, कल से करूँगा। देखिए, कल कल के चक्कर में आपका टाइम बहुत वेस्ट हो जाएगा। तो देखिए, कल के बारे में ना सोचिए, बस आप सीधा काम कीजिए और समय को लेकर काम मत कीजिए। दूसरा ये हो गया। और तीसरा ये है कि देखिए, मतलब डेली छोटे छोटे गोल लेके काम कीजिए, ज़्यादा बड़े गोल लेके मत चलिए। क्योंकि क्या है, जिससे क्या है कि हमारे माइंड में एक फियर बैठ जाता है। तो डेली छोटे छोटे गोल लेके चलिए, जिससे क्या है कि आपके माइंड में दबाव नहीं रहेगा किसी काम का। तो डेली छोटे छोटे लेके मतलब काम करें, फिर आप क्या है कि धीरे धीरे आप समय को बढ़ा सकते हैं। मतलब स्टार्टिंग में आपको 1 या 2 घंटे लेके काम करना है, फिर आप धीरे धीरे फिर आप 6 7 7 घंटे मतलब आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं।